सामने दिख रहे वॉल प्लांटर को मैंने ही अपने इन्हीं दोनों हॉट हैंडों से बनाया है, पर इनमें कौन सा पौधा लगाऊं इसी कस्म में पिछले 2-3 महीने से फंसा हुआ था। बट फाइनली मैंने ये मुश्किल फैसला ले ही लिया। इसमें मैंने जो प्लांट्स लगाए और उसने जो फ्लावरिंग किया, भाई साहब क्या बताऊं, ऐसा खूबसूरत लुक क्रिएट हुआ कि जिसने भी देखा देखता ही रह गया। मेरे 2-3 पड़ोसी तो अभी तक आईसीयू में हैं। उनके घुटने में हार्ट अटैक आया था। आपकी भी बीपी बढ़ेगी, जस्ट वेट एंड वॉच। वैसे इन गमलों में मैं सीजनल प्लांट्स लगाता रहूंगा। विंटर में पिटूनिया भी इसमें बवाल मचा देगा। तो ये रहा लुक। अब कुछ जलन खुट्टे लोग इसे एडिटिंग कहेंगे।